दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम गिरीश जोशी है और मैं उत्तराखंड खटीमा का रहने वाला हूं। दोस्तों एक बार फिर से मैं आपके सामने हमारे एसलीपीएस वेलनेस के माध्यम से जबरदस्त और जोरदार रिजल्ट आपके सामने लेके आया हूं दोस्तों। और यहां पर जिनको रिजल्ट हमारे प्रोडक्ट से आया है उन्हीं से बातचीत करते हैं। सर नमस्कार। नमस्कार। क्या नाम है सर आपका? धर्म सिंह पाल। धर्म सिंह पाल। ओके सर, आप कहाँ के रहने वाले? ये जिला नैनीताल। जिला नैनीताल और पोस्ट ऑफिस पीरूमदारा। पीरूमदारा, ग्राम मोतीपुर बैजोड़ी। ओके, मोतीपुर बैजोड़ी रामनगर के रहने वाले हैं जी। तो ये रामनगर के रहने वाले सर, आपको क्या प्रॉब्लम होती थी? एक तो खांसी थी और गले में एलर्जी थी जी। और दूसरा जो था सांस फूलता था। अच्छा, पेट बढ़ गया था। पेट बढ़ गया था। कितने समय से ये समस्या थी? ये काफी मैं टाइम से दवाई खा रहा है, 1.5-2 साल से दवाई खा रहा हूं। 1.5-2 साल से दवाई खा रहे थे। तो जो आप दवाइयाँ 1.5-2 साल से खा रहे थे वो कौन सी कोई एलोपैथिक की दवाइयाँ थी? सब इंग्लिश दवाइयाँ थी। इंग्लिश दवाइयाँ थी। तो उन दवाइयों से आपको कोई फायदा नहीं हुआ? कोई फायदा नहीं। कोई फायदा नहीं हुआ। ओके, तो आपने हमारा प्रोडक्ट कब से इस्तेमाल करा, कितने समय खाया? मैंने सिर्फ 2 महीने लिया था। 2 महीने। 2 महीने लिया था। तो आपने 2 महीने में क्या क्या प्रोडक्ट लिया, थोड़ा नाम बता सकते हैं? एक तो पंचतुलसी थी, एक पंचतुलसी थी और एक कपडॉग, कपडॉग और एक एम्यूनिटी, इम्यूनोडॉग और एक ठंडा ब्लास्ट था, थंडर ब्लास्ट और एक एलर्जी डॉग। तो ये सारे प्रोडक्ट आपने 2 महीने इस्तेमाल करे। हाँ जी। और 2 महीने में आप बता सकते हैं कि आपकी कितने % ये समस्या दूर हुई है? ये तो लगभग हो ही गई है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। 100% समस्या दूर है? पक्का? तो आप हमारे संस्था के इन प्रोडक्टों से खुश हैं? इनको इस्तेमाल करके खुश हैं? तो आप इन प्रोडक्टों के लिए कुछ संदेश देना चाहेंगे? लोग वीडियो में देखेंगे। संदेश क्या, देखो जिस टाइम अब लॉकडाउन लगा था जी, तो यहाँ आप नहीं थे जी, तो फिर मैंने सुरेंद्र भाई को फोन करा, यार ऐसे ऐसे दिक्कत है अब लॉकडाउन में, जी, तो क्या लेना चाहिए जी, अगर कोई जैसे दिक्कत आएगी तो जी, जी, बच्चों को। जी। तो फिर मैं वहाँ से दवाई लेकर आया फिर। और अच्छा, जैसे एक तो वो था, क्या कहते हैं उसको, वायरल डॉग लाया था, और एक कावडॉग वो लाया था। कपडॉग जो भैया को दे दी मैंने, उनको खांसी हो गई थी। अच्छा, हाँ, और एक काढ़ा भी लेकर आया फिर वहाँ से। काढ़ा लाए। तो इन सारे प्रोडक्ट से आपको घर में, परिवार में सबको बेनिफिट हुआ? हाँ, उनको दी मैंने। अच्छा, जैसे उनको दिखाई दिया कि यार कहीं ऐसा ना हो कि कोरोना ना हो गया हो। अच्छा, कोरोना से प्रिकॉशन के लिए, हाँ, ताकि आप अपनी सुरक्षा के मद्देनजर इन प्रोडक्टों को लेके आए। मैंने उनको दिया और हाँ। मैंने लिया फिर। अच्छा, तो उसका बेनिफिट रहा। मिला। तो देखिए दोस्तों, हमारी संस्था के प्रोडक्ट इस सर ने रामनगर से हैं और इस्तेमाल करें, और इस्तेमाल करके आज अपनी समस्या 100% ठीक करने के साथ साथ अपने परिवार में भी प्रोडक्टों का इस्तेमाल करवा रहे हैं। तो मैं धन्यवाद करूंगा हमारे संस्था के एमडी मिस्टर संजीव कुमार जी का, जिन्होंने इतने बेहतरीन प्रोडक्ट बनाए हैं कि जो आज घर घर लोगों की समस्याओं को दूर कर रहे हैं। धन्यवाद, नमस्कार।